ये लड़का अपने दोस्त का शूज लेकर छुप जाता है और तभी उसका दोस्त आता है और उसे हर जगह ढूंढने लगता है, लेकिन किसी भी कमरे में न दिखने के कारण इस दोस्त के दिमाग में ऐसा आइडिया आता है जिसे सोचकर आप घबरा जाएंगे। और आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लो। ये दोस्त कमरे में जाता है और एक मास्क ले आता है। मास्क पहनने के बाद वो अपने छुपे हुए दोस्त के पास धीरे धीरे आगे बढ़ता है। तभी वो दोस्त अपने पास कल्ला लेके खड़ा होता है कि जब वो आएगा वो उस पर डाल देगा। तभी मास्क पहना हुआ दोस्त उसे आकर डरा देता है।